क्या आपने कभी सोचा है अगर उड़ते हुए फ्लाइट पर बिजली गिर जाए तो क्या होगा? क्या फ्लाइट गिर जाएगा? तो ऐसा नहीं है। दरअसल आपको जानकर हैरानी होगी कि हर कॉमर्शियल फ्लाइट पर लगभग 1000 उड़ानों में एक बार बिजली गिरती है, लेकिन इसके बावजूद अधिकतर पैसेंजर को इसका एहसास तक नहीं होता। दरअसल हवाई जहाज को खास तरह से डिजाइन किया जाता है। इसे एक फेरेडे केज की तरह बनाया जाता है। मतलब जब बिजली गिरती है तो वो जहाज की बाहरी धातु से बहकर पीछे की ओर निकल जाती है, बिना अंदर बैठे लोगों को कोई नुकसान पहुंचाए। हाँ, कभी कभी हल्की परेशानियां होती हैं, जैसे नेविगेशन सिस्टम में गड़बड़ी या जहाज की बाहरी सतह पर छोटे जलने के निशान, लेकिन चिंता की बात नहीं है। हर बार ऐसी घटना के बाद जहाज की पूरी तरह से जांच की जाती है। इसलिए अगर आप कभी आकाश में बिजली देखें तो घबराने की जरूरत नहीं है।